या सो दैट इज व्हाट इट प्रूव्स बच्चा के ये सारे जो एग्जांपल्स दिए उसकी मॉम ने, उससे क्या पता चलता है दैट या देयर इज नथिंग अ वुमन कैन नॉट डू। ओके, कैसी कोई भी चीज नहीं है जो एक वुमन नहीं कर सकती है। एंड ये चीज यही बताती है दैट या गॉड हैज क्रिएटेड मेन एंड वुमेन इक्वल। देन शी आस्क्ड हर मदर, मदर, you have thrown light you have thrown light on the equality of men and women, and has also emphasized that the world is still an unequal world. Then, what would I like to know is if there are moral, social, and legal provisions to enable women to express their physical and mental potential and to set themselves free from suppression. ठीक है, फिर वो उसकी मॉम को बोलते हैं that thank you mama, you have thrown light on the equality of men. Thrown light on matlab kya, that you have given information or you have explained me. So that is what she's saying, that thank you that you have explained me that yeah, men and women are equal, and still there are parts where women are not treated equally. And then she asks that mom, is do we have any moral, social or legal provision? Legal matlab kya, which is related to law, so that women can express themselves. किसके लिए वो पूछ रही है कि अगर वुमेन को अपना फिजिकल या मेंटल पोटेंशियल, पोटेंशियल मतलब जो सारे उनके पास क्वालिटीज है, फिजिकल क्वालिटीज हो गई या मेंटल क्वालिटीज हो गई, जो उनको सप्रेशन, ये जो प्रोसेस है जहाँ पे उनको दबाया जा रहा है, या where they are not able to express their thoughts and basically where they are not able to set themselves free, तो ये सारी चीजों के लिए क्या हमारे पास कोई मोरल, सोशल या लीगल प्रोविजन है क्या? क्या ऐसा कोई राइट है या कोई ऐसा लॉ है जो वुमेन को हेल्प कर सके? Amazed at the curiosity of her daughter, Ashang Bai adds, now her daughter कितनी छोटू सी थी, बट उनकी ये जो क्यूरियोसिटी थी वो देख के आशंग भाई वो अमेज हो गई थी। एंड देन शी सेज दैट या देयर आर मेनी, ऐसे तो बहुत सारे लॉज है, बहुत सारे रूल्स है। अंडर द एजीज ऑफ द यूनाइटेड नेशंस देयर इज अ डिक्लेरेशन फॉर अ न्यू वर्ल्ड ऑफ इक्वालिटी। इट हैज द फॉलोइंग डायमेंशन, ठीक है, अंडर द एजेस मतलब क्या, विद द प्रोटेक्शन, ओके, के यूनाइटेड नेशन के प्रोटेक्शन के अंदर एक डिक्लेरेशन दिया गया है कि ये जो इक्वालिटी के बारे में है, तो क्या है उसके फॉलोइंग डायमेंशन। डायमेंशन मतलब इट हैज दीज एक्सपेक्ट्स, कि क्या लॉ है वो यहाँ पे बताया गया है। फर्स्ट वन इज इक्वल एक्सेस टू बेसिक सोशल सर्विसेज इंक्लूडिंग हेल्थ एंड एजुकेशन। ओके, अगर हेल्थ एंड एजुकेशन के अंदर वुमेन को जाना है, या तो उनको टीचर बनना है या डॉक्टर या एनीथिंग विच इज रिलेटेड टू हेल्थ एंड एजुकेशन, they would be it would be easily accessible to them, के वो उसमें जा सकते हैं, उनको वहां पे परमिशन है। accessible मतलब even they can take a part into it. So this was the first point which was given by United Nations. Second is equal participation in political and economic decision making, कि अगर political politics में अगर उनको घुसना है या इकोनॉमी में जाना है, तो ये सारे फैक्टर्स मतलब पॉलिटिकल एंड इकोनॉमिक डिसीजन मेकिंग, के अगर जैसे हम लोग ने ऊपर देखा कि बहुत सारे वुमेन्स पॉलिटिकल लीडर्स है या इकोनॉमिक वाइज उनको जाना है, तो ये दोनों फैक्टर्स में ही अगर कोई डिसीजन मेकिंग है या अगर उनमें उनको पार्ट लेना है, सो दे हैव दैट राइट, दे कैन इक्वली पार्टिसिपेट। थर्ड वन इज इक्वल रिवॉर्ड फॉर इक्वल वर्क, राइट, कि सिर्फ मेन को रिवॉर्ड्स नहीं होना चाहिए, इफ दे आर आल्सो वर्किंग विद द सेम पेस and even if they are achieving the same thing like men, then they both should be rewarded equally and not only one person should be rewarded. And the very last one is elimination of discrimination and violence against women. Okay, elimination मतलब क्या, रिमूव कर देना, निकाल देना। तो ये जो डिस्क्रिमिनेशन है, ये जो भेदभाव है, उसको निकाल देना है। एंड ये वुमेन के अगेंस्ट जो वायलेंस है, जो वायलेंस समझते हो ना बच्चा, जो गुस्सा है वो भी निकाल देना है। सो ये 4 पॉइंट्स है जो यूनाइटेड नेशंस ने डिक्लेयर करे हैं। तो यही सारी चीजें आशंक भाई जो है वो अपनी
डॉटर को बताती है दैट ये 4 लॉज है, रूल्स है जो वुमेन के लिए बनाए गए हैं. Then the mother concluded, "My dear daughter, we can affirm along with the United Nations that men and women are equal." के यही सारी चीजों से हमें पता चलता है that United Nations भी वही मानता है that men and women are equal. Lenthoi now understands what her mother means and what the topic of the symposium means. कि अभी उसको समझा कि उसका जो main topic है that nature created men and women equal, उसका main actual meaning क्या है. Thus, confident of success, the next day, after thanking her mother, the girl of 12 happily rushes out of the room in the bright morning sun. Okay, कि लेंथर कितने years की है, वो सिर्फ 12 years की है, but now उसे अच्छी तरह से वो topic समझा है, and अच्छी तरह से जब आपको topic समझा तो you are very confident enough, you are very happy that you know what you want to do, and then she happily rushes out of the room in the bright morning sun. पता है उनके मॉर्निंग पहले स्टार्टिंग में रूम का डिस्क्रिप्शन दिया था, कितना ब्यूटीफुल रूम था, पीसफुल रूम था, बाजू में स्ट्रीम फ्लो हो रही थी, फ्लावर्स थे, तो वही यहाँ पे बताया है. The blue sky meets the range of the eastern mountains that you might have seen that mountains इतने नीचे आ जाते हैं that एकदम clouds एकदम नीचे आ जाते हैं mountains के that you can see clouds on the mountain. तो यहाँ पे वही बताया है that the blue sky is meeting the range of the eastern mountains and the small girl is always fascinated by the small trail which winds up the distance purple माउंटेन. एंड वो क्या बताया है, जो स्मॉल ट्रेल थी ना, जो रिवर की स्ट्रीम वहां पे फ्लो हो रही थी, उससे वो हमेशा फैसिनेटेड थी. एंड इट वाइंड्स अप द डिस्टेंस पर्पल माउंटेन. पर्पल माउंटेन मतलब क्या, द माउंटेन वाज नॉट पर्पल बट मे बी द फ्लावर्स जो वहां पे ग्रो हो रहे मे बी वो पर्पल थे, एंड वो माउंटेन्स पूरा वो फ्लावर्स से भरा होगा, एंड दैट इज व्हाई शी थिंक्स द माउंटेन वाज आल्सो पर्पल. इज द टॉपिक क्लियर टू यू बच्चा? एनी डाउट यहाँ तक? Okay, now we will see the warming up session and यही बच्चा आपका होमवर्क होगा. तो चाहिए तो आप लिख लो अगर आप कंफ्यूज होते हो तो, but your homework starts from here. See, you have to ये वार्मिंग अप चैप्टर के पहले होता है. वार्म अप करते हैं हम योगा में, एक्सरसाइज में वार्म अप हम पहले करते हैं. तो चैप्टर के पहले हमेशा आपके पास क्या होता है, एक वार्म अप होता है. वार्मिंग अप में क्या है, स्टडी द पिक्चर्स बिलो एंड नोट डाउन द डिफरेंसेस. क्या डिफरेंसेस है यहाँ पे वो आपको नोट डाउन करना है. तो यू कैन अनम्यूट योरसेल्फ एंड यू कैन आंसर. बच्चा, एक पिक्चर है जहाँ पे अ बॉय इज गोइंग टू अ स्कूल, but right side me a girl, she's carrying matka in her hand, a pot in her hand, and she is going somewhere else, wherein in the second picture you can see both of them are going into the school. So यहाँ पे आपको क्या बताना है, you need to show the differences कि क्या difference है first picture और second picture में. You can unmute yourself and you can answer. फर्स्ट पिक्चर में वो लड़का सिर्फ अकेला जा रहा है और वो लड़की मटका पकड़ के इधर और जा रही है, मगर सेकंड पिक्चर में वो लोग दोनों एक साथ जा रहे हैं. Yeah, so first picture shows that यहाँ पे a woman, she like a girl is not treated, उसको इतना importance नहीं दिया गया है स्कूल का. But next picture में both of them are treated equally and both of them are having education. Perfect. What do you see in the second picture बच्चा? सेकंड पिक्चर में दिखा रहा है वो जो औरत है वो बैक पे एक बच्चे को भी लिया है, हाथ पे एक मटका पकड़ा है और सर पे 3 मटका पकड़ा है, और अगले पिक्चर में वो स्कूल में सिखा रही है. Yeah, so यहाँ पे क्या है, in the second picture you can see the woman, she is busy in the household core, but at the same time there is a woman who is making her career. She is actually teaching, she's a teacher. So that is what you see in the first two pictures. Now we will see the B part. B part में क्या है, now write what you observe in the following two pictures. Okay, that what you are observing in two pictures you need to write. So what are you observing in the first part, which is onto the left side? Everyone is cooking there. Yeah, no, bacha, इसमें भी you need to divide it into ऐसा two halves.
So यहाँ पे if you see, यहाँ पे uncle is also cooking, mama is also helping, the boy is also helping cleaning utensils, and even the girl is helping in the household chores. So if you see, everyone is doing the work and everyone is helping in the household chore. And in the second picture, what do you see? There is a, yeah, answer. There Bolo. is a girl in middle which is saying something to the Yeah, others. it is like a business meeting या एक office का structure आप बता सकते हो, जहाँ पे the boss itself is a woman and she is helping her colleagues. So C question क्या है, देखो, which pictures reflect gender equality? Right there, numbers that if you see first, ये वाला first, second, third, fourth. So in which pictures you see there is, sorry, यहाँ पे 1 2 3 4, नहीं, खाली इसमें ही होगा आई गेस, ये वाले दो पार्ट में. सो इन विच पिक्चर्स, अगर हम 6 के 6 पकड़े, यहाँ से चालू करते 1 2 3 4 एंड 5 6. इन विच पिक्चर्स यू सी जेंडर इक्वालिटी? A का second वाला, A सेकेंड. second, यहाँ then पे B second, या and then question B is second. क्वेश्चन बी का सेकेंड, ये वाला नहीं. इवन दिस वुड बी काउंटेड इन जेंडर इक्वालिटी ना बच्चे, यहाँ पे भी सभी लोग काम कर रहे हैं ना. Yes. सो ए का सेकेंड, ए का सेकेंड, बी का सेकेंड, एंड यहाँ पे बी के दोनों वैसा. ठीक है. Write down any two slogans on gender equality. Okay, you need to write down any two slogans. कोई slogans याद आता है gender equality पे आपको? No man. Nothing. कोई भी नहीं. ये देखो यहाँ पे men and women are all. एक पता है इसमें. कौन सा? Treat every man and every woman as a human. Treat every man and every woman as a human. Okay. ये भी आप लिख सकते हो, men and women are all same. Please stop playing the discrimination game. Or you can write, let's have peace and unity for all, give equal opportunity. बहुत सारे ऐसे, anyone you can write. तो ये वाला पार्ट पूरा आपका होमवर्क हो जाएगा, वार्मिंग अप. ठीक है. नाउ कमिंग टुवर्ड्स द चैप्टर. चैप्टर में ये जो साइड में टेक्सचुअल क्वेश्चंस होते हैं वो आपका होमवर्क होता है. द फर्स्ट वन इज मेक अ लिस्ट ऑफ ब्यूटीफुल नेचुरल सराउंडिंग्स ऑफ द हाउस. तो ये हाउस का डिस्क्रिप्शन हम लोग ने देखा स्टार्टिंग में, तो उसका आपको लिस्ट बनाना है कि कौन कौन से ब्यूटीफुल नेचुरल थिंग्स बताए गए हैं. इज इट क्लियर? फर्स्ट क्वेश्चन. Yes. What help did Lenthoi need from her mother? तो वो भी हम लोग ने देखा. She is asking for her mother to help her with the topic. तो वो आप लिख सकते हो. Next is what did Lenthoi father work as? तो Lenthoi का father के बारे में Lawyer. हम लोग ने देखा है, lawyer है and as well as a social worker. तो वो भी आपको लिखना है. नेक्स्ट, इन व्हाट वे डिड टॉम्बा कंट्रीब्यूट टुवर्ड्स आशंक भाई सक्सेस? तो हमें लिखना है कि कैसे वो भी उनको हर चीज में हेल्प करे. यहाँ पे ये वाले पैराग्राफ में यू विल सी दैट ही एक्सटेंड्स हिज हेल्पिंग हैंड टू हिज वाइफ, चिल्ड्रन, कैसे कैसे हेल्प करते हैं, वॉशिंग यूटेंसिल्स, बच्चों को संभालने, ये सारा ये वाले पैराग्राफ में लिखा है. सो यू नीड टू डोंट जस्ट कॉपी पेस्ट द एंटायर पैराग्राफ, समझो जिसमें बताया गया है कैसे वो हेल्प करते हैं, वही पाठ लिखो. नेक्स्ट क्वेश्चन, ये आपका होमवर्क हो जाएगा. हाउ डिड मदर एक्सप्लेन लेंथॉइज टॉपिक फॉर हर स्पीच एट स्कूल? तो क्या कौन कौन से एग्जांपल्स देती है मम्मा, क्या वो बताना चाहती है, ये वाले पार्ट में बताया गया है उनका एक्सपीरियंस, तो वो आपको लिखना है. नेक्स्ट, हाउ इज द रोल ऑफ अ मदर ऑनर्ड एंड प्रेज? तो यहाँ पे हम लोग ने देखा कि कैसे उन्हें प्रेज किया है ये वाले पैराग्राफ में.
राइट तो ये वाला पैराग्राफ आपको लिखना है इन योर ओन वर्ड्स। नेक्स्ट, व्हाट आर द अचीवमेंट्स ऑफ मॉडर्न वुमेन, के अभी के वुमेन के क्या क्या अचीवमेंट्स है, तो ये वाला आंसर आ जाएगा, इतना पार्ट, ये वाला पार्ट आपका आंसर आ जाएगा। दे आर माउंटेनर्स, naturalists, scientists, soldiers, etc. नेक्स्ट, व्हाट सोशल जस्टिस इज द एजेस ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स नेशंस गारंटी, तो जो हम लोग ने 4 पॉइंट्स देखे वो आ जाएगा। व्हाट विजन मीट्स हर आई व्हेन लेंथर रशेस आउटडोर्स, तो जब वो आउटडोर्स जाती है तो कौन सा विजन वो अपने सामने देखती है, तो यहाँ पे हम लोग ने देखा द स्काई रीचिंग, ये वाला पार्ट वो अपने आगे देखती है। द ब्लू स्काई मीट्स द range of western mountains, there are purple mountain, तो ये वाला पार्ट आप लिखोगे। And what does the vision over here symbolizes, what does the vision symbolize, तो यहाँ पे जो vision है वो क्या symbolize करता है वो आपको पूछा गया है। तो आपको क्या लगता है कि vision क्या बताया गया है, अच्छा वो आपको लिखना है। Now we will come to the workshop part। workshop part में क्या है, find from the lesson or words phrases that mean the following, तो कलर्स के लिए कौन सा फ्रेज दिया गया है वो आपको देखना है। यहाँ पे हम देखते हैं दिया है। ठीक है, नो इश्यूज। कलर येलो मस्टर्ड। नहीं बच्चा, कलर्स नहीं बताना, फ्रेजेस जो यूज किए हैं ना उसके लिए वो आपको बताना। तो यहाँ पे आप देखोगे कलर्स, तो हुज दिया था ना स्टार्टिंग में, मैंने आपको बोला था हुज इज शेड ऑफ कलर, तो वो वाला पार्ट आ जाएगा। पर्सन हु राइट्स फॉर न्यूज़पेपर और मैगजीन, तो जो उसकी मम्मा थी वो क्या थी, जर्नलिस्ट थी, वैसा। तो वर्ड या तो फ्रेज जो यूज किया है ना, यहाँ पे लिखा है देखो, वर्ड्स और फ्रेज दैट मीन द फॉलोइंग, वो आपको लिखना है, समझा होमवर्क। तो बाकी के सब आपको ढूंढ के निकालना है। पिक आउट 5 कंपाउंड वर्ड्स फ्रॉम द फॉलोइंग। कंपाउंड वर्ड समझता है, जो दो वर्ड्स को मिलके बनाए होते हैं उसे हम बोलते हैं कंपाउंड वर्ड्स, तो वो आपको ढूंढ के निकालना है। जैसे ये हो गए देखो, जैसे मिडिल एज हो गया, तो मिडिल एज कैसे दो वर्ड्स को मिला के बना है। रीडिंग रूम, तो दैट इज नोन एज कंपाउंड वर्ड्स, जो दो वर्ड्स को मिला के बनाते हैं वो। तो वैसे आपको 5 निकालने हैं। रीड एंड राइट डाउन 5 पॉइंट्स व्हिच प्रूव दैट टॉम्बा एंड द फादर बिलीव्स इन जेंडर इक्वालिटी, के जो उनके फादर थे वो जेंडर इक्वालिटी में बिलीव करते हैं। ऐसे कौन से 5 पॉइंट्स दिए गए हैं, तो हम लोग ने देखा वो कैसे उनके वुमेन मम्मा को हेल्प करते हैं, वाइफ को हेल्प करते हैं, सोसाइटी के लिए हेल्प करते हैं, वुमेन कॉज के लिए हेल्प करते हैं। तो वैसे 5 पॉइंट्स आपको निकालना है जिससे प्रूफ होता है कि जो टॉम्बा है उसके फादर है वो जेंडर इक्वालिटी में बिलीव करते हैं। तो अगेन बच्चा, दिस वुड बी योर homework. Next, in what ways is आशंक बाई different from other women of her community, ठीक है, कि आशंक बाई कैसे डिफरेंट है वो लिखना है। तो एक पैराग्राफ हम लोग ने देखा था कि कैसे उनको उनके हस्बैंड हेल्प करते हैं, बट बाकी के सोसाइटी में ऐसा नहीं है, वे वुमेन आर गेटिंग हेल्प, या वहां पे व्हेन दे आर ट्रीटेड इक्वल। तो वो वाला जो पैराग्राफ था जिसमें बताया गया कि आशंक बाई कैसे डिफरेंट है बाकी सारे वुमेन के कंपैरिजन में, वो आपको लिखना है। नेक्स्ट, व्हाट आर द प्रोविजंस इन द डिक्लेरेशन, तो ये वापस वही 4 पॉइंट जो हम लोग ने देखा डिक्लेरेशन ऑफ यूनाइटेड नेशंस के जो 4 पॉइंट्स बताए थे वही आपको लिखने हैं। समझा यहाँ तक बच्चा? अभी देखो क्या पूछा है, समझा यहाँ तक? यस मैम। Okay. Now they have asked you who said to whom. Who said to whom में क्या पूछा है, किसने किसको बोला? The world is full of inequalities. ऐसा डॉट डॉट है तो आगे सेंटेंस होगा and the sentence ends with the world is full of inequalities. That again बच्चा, you need to see who said to whom and when and why. तो again this would be your homework. ये पार्ट आपको देखना है। फ्रॉम सब क्वेश्चन 4 ग्रामर है तो वो मत करना, हम ग्रामर सेक्शन में करेंगे। बट द होमवर्क इज क्लियर टू यू बच्चा, क्या क्या होमवर्क है? यस।